अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम इनामुल्लाह ख़ान है और आप देख रहे हैं मेरा टेक्निकल इनाम नियाज़ी यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, ये पोल्ट्री फार्म है जिसमें हम ब्रॉयलर मुर्गियां पालते हैं। तो आज मैं इसकी मुकम्मल मालूमात बताऊंगा आपको। 1 मिनट की वीडियो है, वीडियो मुकम्मल देखनी है। तो भाई, ये जो हैं ये खुराक के होते हैं डब्बे, इनमें चूज़े जो होते हैं खुराक खाते हैं इनमें। और ये पाइप जा रहा है, इससे खुराक आती है। इधर एक डब्बा लगा हुआ है बड़ा, इसमें 1 गट्टू 2 गट्टू जितने डालने होते हैं खुराक के डाल लेते हैं। इधर से फिर पाइप से सारे बर्तनों में खुराक चली जाती है। और इधर ये जो लगी हुई हैं नालियां, पाइप लगे हुए हैं, इनसे पानी आता है। ये देखें, इधर जब चूजा चूंच लगाता है तो इससे पानी पीता है। ये कम अज़ कम ये है 35 फुट इसकी चौड़ाई है फार्म की, और 250 फुट लंबाई है फार्म की। तो नेक्स्ट मालूमात अगली वीडियो में इंशाल्लाह।